क्या आप जानते हैं हाथी गज की जड़ को सुबह खाली पेट 10 ग्राम दूध के साथ पीसकर पीने से किसी भी प्रकार के जोड़ों में होने वाले खटखट के और आवाज़ें ना जोड़ों से और पुरानी चोटों के लिए फ्रैक्चरों में बहुत ही 100% कार्य करता है। हाथी गज की जड़ किसी भी तमोली के भेंट पर मिलती है। जहाँ पे पान उगाए जाते हैं वहीं पे जड़ होती है और मार्केट में भी अवेलेबल होती है। तो इसकी लेने की विधि है 10 ग्राम सुबह खाली पेट पीसकर 1 गिलास हल्के गुनगुने दूध में सुबह सुबह पिया जाता है। इससे जोड़ों के दर्द और कैल्शियम की कमी और पुराने टूटे फटे जितने भी हड्डियों सिस्टम के और जोड़ों सिस्टम के कट करने की आवाज़ को और किसी भी प्रकार के जोड़ों के दर्द को 100% इससे रोका जा सकता है। हाथी गज की जड़ की पहचान थोड़ा सा हल्के धूसर कलर में होती है, ज़्यादा मोटी नहीं होती हैं, अंगूठे से के समथिंग मोटी होती है। इसको आप ज़रूर लें, एक बार ज़रूर प्रयोग करें। अगर आपने किया है तो आप निश्चित ही आपको पता होगा कितनी कारगर है। और इसको लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें कि किसी भी प्रकार के टूटे फटे जोड़ों के हड्डियों के जोड़ों के लिए बहुत ही लाभप्रद होती है। धन्यवाद। ज़्यादा जानकारी करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, कमेंट करें और दोस्तों को शेयर करें। आप लोग शेयर बहुत कम करते हैं। धन्यवाद।